नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। आज हम आपको खांसी के कुछ घरेलू उपचार बताएंगे। जो कि सूखी खांसी है, उसके लिए पहला उपचार है 1 ग्राम सेंधा नमक लीजिए और 125 ग्राम पानी को आधा होने तक उबालिए। सुबह शाम इस पानी को पीने से खांसी में आराम मिलता है। दूसरा उपाय है, खांसी आने पर सौंठ को दूध में डालकर उबाल लीजिए। शाम को सोने से पहले इस दूध का सेवन करने से कुछ दिनों में खांसी ठीक हो जाती है। तीसरा उपाय है, शहद, किशमिश और नक्के को मिलाकर खाने से खांसी ठीक हो जाती है। चौथा उपाय है, गुड़ व अजवाइन को चूसने से इसमें फ़ायदा होता है। पांचवा उपाय है, गुड़ और पान के पत्ते का रस मिलाकर लें, इससे भी खांसी में बहुत फ़ायदा होता है। छठवां उपाय है, तुलसी, काली मिर्च और अदरक की चाय पीने से भी खांसी में आराम मिलता है।